ओम सुप्रभात सभी साथियों को। आज का दिन सभी मित्रों के लिए मंगलमय हो। आइए, अब ठंडी का समय आ गया है। हम सब आज भ्रस्त्रिका प्राणायाम के माध्यम से अपने मौसमी रोग जैसे सर्दी, जुकाम, एलर्जी, कफ वगैरह से निजात पाने के लिए हम भ्रस्त्रिका प्राणायाम करेंगे और इससे छुटकारा प्राप्त करेंगे। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। ओम भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव वन्दनात् मृत्युर्मुक्षेयमामृतात्। ॐ योगेन चित्तस्य पदेन वाचां मलं शरीरस्य च वैद्यके यो अपाकरोतं प्रवरं मुनीनां पतञ्जलिं प्राञ्जलिरानीतोऽस्मि। आबाहो पुरुषाकारं शङ्खचक्रास्यधारिणं सहस्रशीर्षं भवेत्। पतञ्जलिं प्रणमामि नमः। ॐ शान्ति ॐ शान्ति ॐ शान्ति। तो हम सर्दी, जुकाम, नज़ला, कफ, जुकाम, एलर्जी के लिए भ्रस्त्रिका प्राणायाम का शुभारंभ करते हैं। अगर
किसी से इस प्रकार ना बने तो अपने हाथों को यहाँ रखें कंधों पे, और जैसे हाथ ऊपर जाएगा श्वास को खींचेंगे, जैसे हाथ नीचे आएगा श्वास को छोड़ेंगे। तरीका धीरे धीरे बन जाएगा। देखिए सर्दी का समय है, इस समय कल ही जुकाम से ग्रसित हुए। इस प्रकार आप सब इन बीमारियों के निजात को दूर करने के लिए यह भ्रस्त्रिका प्राणायाम करें। निश्चित रूप से आप सबका नज़ला, खांसी, जुकाम, एलर्जी, कफ, कोरोना जैसी बीमारी को मात देने वाला यह प्राणायाम भ्रस्त्रिका प्राणायाम है। बहुत ही लाभकारी प्राणायाम है। तो यह प्राणायाम खास तौर पे सर्दी और ठंडी के मौसम में ही किया जाता है। तो इस प्राणायाम को आप सब नित्य प्रतिदिन कम से कम 5 मिनट करें। 5 मिनट में ही आप सब इसका फायदा आप सबको देखने को मिलेगा। आप सबकी जुकाम 5 मिनट के अंदर ही रिस्पॉन्स दे देगी। तो यह हुआ आपका भ्रस्त्रिका प्राणायाम। अब आगे हम करते हैं कपालभाति प्राणायाम और वायु प्राणायाम। इसके बाद आसनों में शीर्षासन, जो कि आसनों का राजा कहा गया है, शीर्षासन करेंगे। तो आइए अब अगली कड़ी प्रारंभ करते हैं। मैं डॉक्टर राजेश सिंह योगी, पतंजलि योग प्रचारक, प्रयागराज हरिद्वार से आप सबके बीच में मैं नित्य प्रतिदिन योग शिविर का आयोजन करता हूं और समाज के प्रति जो भी हमारे अंदर कुछ थोड़ा बहुत ज्ञान है समर्पित करता हूं। आप सबको आइए अगली कड़ी में चलते हैं।